की ट्यूब जो गले से जो एयरवे में डाल के दे देते हैं सपोर्ट के लिए। अब वेंटिलेटर जो एक चीज़ है लाइफ सपोर्ट इक्विपमेंट है। वेंटिलेटर का कंपोनेंट हम समझ लेंगे। वेंटिलेटर एक न्यूमेटिकली ड्रिवन मशीन है। वेंटिलेटर को चलाने के लिए हमें बुनियादी तौर पर एयर और ऑक्सीजन की ज़रूरत है। अब एयर जो हम रूटीन में जब हम देखते हैं, एयर हमें 21% एम्बिएंट एयर मिल रही है जिससे आप सब लोग सर्वाइव कर रहे हैं। अब आपको एक्सपीरियंस होगा कि सबसे पहले डॉक्टर अगर कोई पेशेंट आता है तो उसको सैचुरेशन चेक करते हैं, SpO2 जिसे कहते हैं, हम सैचुरेशन चेक करते हैं थ्रू पल्स ऑक्सीमीट्री। अगर सैचुरेशन नॉर्मल 98, 96, 97 है, अगर वो ड्रॉप की हुई है दिस इज अलार्मिंग, वो ख़तरनाक है। वो किस वजह से ख़तरनाक है कि पेशेंट को पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं मिल रही। अब पेशेंट को पूरी तरह ऑक्सीजन देने के लिए आप ऑक्सीजन की सपोर्ट दे देते हैं थ्रू नेज़ल कैनुला या थ्रू फेस मास्क। उससे भी अगर सर्वाइव नहीं करता, वो रिलीव नहीं मिल रही, तो हम वेंटिलेटरी सपोर्ट से उसको ऑक्सीजन को दिलवाते हैं। अब हम आते हैं वेंटिलेटर के बेसिक कंपोनेंट। वेंटिलेटर मशीन जिसको चलाने के लिए हमें कंप्रेस्ड एयर और सप्लीमेंट ऑफ ऑक्सीजन, सोर्स ऑफ ऑक्सीजन चाहिए। और कंप्रेस्ड एयर के लिए हम कंप्रेसर मशीन के साथ लगा हुआ होगा, या अगर हमारा ICU में सेंट्रल पाइपलाइन सिस्टम मौजूद है उसके थ्रू हम लेंगे। जिस तरह के हमें ये मिल रही हैं, एक ऑक्सीजन की सोर्स है और एक एयर की। अब इसमें काइंडली ज़रा आमिर ये बताओ कि ये इसमें ऑक्सीजन वाली कौन सी है और एयर, उसकी क्या कोई उन्होंने मार्किंग की हुई है? जी बिल्कुल, ये ऑक्सीजन एयर की मार्किंग की जाती है। जो ऑक्सीजन होती है वो हमेशा वाइट कलर में दी जाती है या ग्रीन कलर में भी आपको मिलेगी, और जो एयर होती है वो आपको ब्लैक कलर में मिलेगी। तो ये ट्यूबिंग से ही आपको इन्वॉल्व हो जाता है कि कौन सी ऑक्सीजन की है और कौन सी एयर की है। तो ये ऑक्सीजन है वाइट वाली, और ये ब्लैक जो है वो एयर वाली। थैंक यू। अब हमें चलाने के लिए हम कंप्रेस्ड ऑक्सीजन और कंप्रेस्ड एयर की ज़रूरत। अब डिफरेंट मैन्युफैक्चरर जो हैं वो अब थ्रू कंप्रेसर मशीन को चला रहे हैं, या कई वेंटिलेटर आजकल ऐसे भी आ रहे हैं जिसमें बिल्ट इन टरबाइन या बिल्ट इन टरबाइन लगी हुई है। टरबाइन मीन के वही अंदर चला के हमें वो कंप्रेस एयर की शेप में बना देती है। सोर्स हमें चाहिए होता है एक। अब होता यह है कि ऑक्सीजन और एयर का मिक्सचर मशीन थ्रू इलेक्ट्रॉनिक ब्लेंडर या ब्लेंडर मशीन के अंदर जो यूनिट के अंदर लगा होता है, ब्लेंडिंग के साथ हमें मिक्सचर ऑफ गैसेज आउटसोर्स से मिलती हैं। अब हम वर्किंग जो प्रेशर है वो 2 से 2 to 7 बार, मतलब 14.5 PSI का एक बार है, तो 30 PSI से और 99 PSI तक हमें रिक्वायर्ड प्रेशर चाहिए मशीन को वेंटिलेटर को चलाने के लिए। उसमें चलाने के लिए अब आप लोग हम देखते हैं कि 5 बार का प्रेशर, इट्स ह्यूज प्रेशर। आदमी अब चेक करे तो हाथ उसके आगे नहीं रख सकता। अब वो प्रेशर मशीन में जब जाएगा, मशीन उसको ब्लेंड करेगी, अंदर उसके कंपोनेंट डिफरेंट लगे हुए हैं, मिक्सर लगे हुए हैं, फिल्टर्स लगे हुए हैं। वो ब्लेंडेड ऑफ गैसेस के साथ मिक्सर ऑफ गैसेस हमें आउटसोर्स से मिल रही है। अब उस मिक्सर ऑफ गैसेस को हमने पेशेंट को देना है थ्रू वेंटिलेटर सर्किट, पेशेंट सर्किट जिसे हम नॉर्मल पेशेंट सर्किट कहते हैं। पेशेंट सर्किट के थ्रू हमने मशीन को दे दिया। अब 2 चीज़ें हैं। पेशेंट को अब सडेट किया हुआ है, सडेट मीन को उसको बेहोश में दिला के हम उसको, क्योंकि पेशेंट अब फुली डिपेंडेंट मशीन के ऊपर इन्हिसार कर रहा है, पेशेंट मशीन पे चल रहा है। अब एक साइड से जब हम सांस लेते हैं, हम सारे का सारा सांस एयर अब्जॉर्ब नहीं कर लेते इन तो उसके बाद हम उसको रिलीज भी करते हैं। तो पेशेंट सर्किट में 2 आपको लिम्स मिलेंगी, एक इंस्पायरेटरी पोर्ट और एक्सपायरेटरी पोर्ट। इंस्पायरेशन से मशीन से जो गैसेस जा रही हैं वो पेशेंट में चली गई, पेशेंट में जाएंगी, लंग्स में गैसेस पहुंचेंगी, ऑक्सीजन अब्जॉर्ब होगी, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस होगी, गैसेस स्टे करेंगे, और उसके बाद पेशेंट गैसेस में बाहर भी जाना है। अब ये नहीं कि जस्ट एक बलून हम उड़ाते जाए, उसमें मशीन को प्रेशर दे रही है, बलून उसका एंड क्या होगा, फट जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा। यू मीन के ये बाहर और अंदर का मतलब है इनहेल और एक्सेल? जी जी, यस, इंस्पायरेशन और एक्सपेल, इनहेल और एक्सेल। इसलिए भी हमें जो खास कॉशन है, खास एहतियात है कि सर्किट के सबसे पहले हम सर्किट को देखेंगे, इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी सर्किट प्रॉपर है,
अब सर्किट के बीच में हम आप देखते हैं कि मॉनिटरिंग के लिए डिफरेंट लीड्स लगा देते हैं। टेम्परेचर मॉनिटरिंग होगी, प्रॉक्सिमल एयरवे प्रेशर, जो लंग में प्रेशर जा रहा है और आ रहा है, उसमें आप देखेंगे। अब उसके लिए मॉनिटरिंग के लिए लीड्स लगती हैं, वो भी हम चेक करेंगे तो लीकेज तो नहीं है। हमने तो यहाँ से मशीन से प्रेशर भेज दिया, पेशेंट तक जा नहीं रहा, पेशेंट रिकवर नहीं कर रहा, सैचुरेशन उसकी इंक्रीज नहीं कर रही। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो अगर कंप्लेंट आती है, जैसे हम देखते हैं कि कहीं लीकेज तो नहीं है, लीकेज के लिए हम मशीन से चलना शुरू कर देंगे, इमीडिएटली देखते जाएंगे कहीं डैमेज सर्किट लीक तो नहीं है, डैमेज तो नहीं हो गया, या फिर ट्यूब वगैरह उतर के वहाँ से इनहेल गैसेस लीक तो नहीं हो रही। इनहेल पेशेंट ने कर लिया, अब एक्सेल भी करवाना है। एक्सेल करवाने के साथ साथ हमें फिर डिफरेंट जो पैरामीटर जो हम मॉनिटर कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, उसकी रेस्पिरेशन रेट है, प्रॉक्सिमल एयरवे प्रेशर है, FiO2 है, इंस्पायरेटरी टाइम है, एक्सपायरेटरी टाइम है, डिफरेंट पैरामीटर जो हमें वेंटिलेटर मिलते हैं, उसके लिए हमने डिफरेंट लीड या सेंसर या गेजेस लगा के उसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। वही चीज़ जो एक्सपायरेटरी फेज में हम उनको अपने प्रोब वगैरह लगा देंगे, वो मेजर करके इन शेप में यहाँ दे देगा। अब वेंटिलेटर में 3 पैरामीटर आ जाएंगे, एक सिलेक्शन आ जाएगी, एक मॉनिटरिंग आ जाएगी, एक परफॉर्म आ जाएगा। हमने एक पैरामीटर सेट करके, बेसिकली हमें चाहिए होता है टाइडल वॉल्यूम, ये पेशेंट डिपेंडेंट ऑन एज, वेट और हाइट। अब छोटा बच्चा है, उसके रंग छोटे हैं, 6 फुट का बंदा है, उसके रंग बड़े होंगे। अगर आप अफ्रीका वगैरह में जाएँ, आपको नीग्रो मिलते हैं मोटे, उनकी फिजिक वाइज और पाकिस्तान की फिजिक में देखिए फ़र्क होगा। तो नॉर्मल जो एनेस्थीसिया का जो फार्मूला चल रहा होता है कि वो पर केजी बॉडी वेट, पर ml पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से 10 से 12 ml पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से वो टाइडल वॉल्यूम को सेट करते हैं। ये एनेस्थीसिया वाले आपको बेहतर बताते हैं, जबकि रूटीन में चल रहा है 10 से 12 ml पर केजी बॉडी वेट। सपोज एक 50 kg का पेशेंट हमारे पास आया है, तो 12 × 5 = 600 ml उसका टाइडल वॉल्यूम हो जाएगा। टाइडल वॉल्यूम में हमने सिलेक्शन करवाएंगे, हमें इसमें मिल जाएगा। उसके बाद रेस्पिरेटरी रेट, रेस्पिरेटरी रेट के बाद उसमें जाएगी हमें FiO2 हमने ऑक्सीजन कितनी देनी है। सैचुरेशन हमारे पास कार्डिक मॉनिटर लगा हुआ है, बेड साइड मॉनिटर में उसकी सैचुरेशन कंडीशन मेजर कर रहे हैं। सैचुरेशन की हमारे पास पेशेंट आता है, उसके बाद सैचुरेशन 70 है। अब 70 के साथ अगर हम 21% 22% ऑक्सीजन पे चलाएंगे तो रिकवर नहीं करेगा। हम उसको स्टार्ट करवा देंगे 100% ऑक्सीजन, 90% ऑक्सीजन से स्टार्ट करवाएंगे। सैचुरेशन को मेजर करवाएंगे, सैचुरेशन मेजर के बाद बाकी चीज़ों के बाद मेजरिंग के बाद सिलेक्शन ऑफ हो जाएगा। उसके बाद हम इसको सेफ पैरामीटर में जाके अलार्म मोड में डाल देंगे, अपर लिमिट और लोअर लिमिट। उसके बाद मॉनिटरिंग आ जाएगी। ये हमने मॉनिटर सेट किए, अपर लिमिट लोअर लिमिट पे अलार्म सेट कर दिए, और आगे हमें उसकी मॉनिटर जो तो हम ज़्यादा मेजर करते हैं, कंसर्न हमारा होता है कि प्रॉक्सिमल एयरवे प्रेशर, चेस्ट लंग्स पे कितना प्रेशर है वो मॉनिटर हो रहा है डायरेक्ट। अब होता है कि हम गैसेस दे रहे हैं, ड्राई गैसेस देंगे, किसी चीज़ को ड्राई चीज़ भेजेंगे, क्या होगा, इरिटेशन होगी। उसके लिए मस्ट होता है ह्यूमिडिफायर, रूम टेम्परेचर से उसको ह्यूमिडिफाइड एयर जाए ताकि उसके जो एयरवेज है वो डिस्टर्ब ना हो। वो चीज़ें हम मेजर करवाने के बाद